हाय फ्रेंड्स। तो आज हमारे पास है एक एरोप्लेन जो कि मेरा दोस्त कनाडा से आया है, तो वो मेरे लिए ये लेके आया है। देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसका ये सब डिटेल्स है। इसका मैनुअल मैंने नीचे रख दिया है घर पे। वो बहुत मैनुअल में काफ़ी कुछ था। मैं अभी आपको मेन प्रोडक्ट ही दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके का इसका पैकेजिंग है। एक रिमोट कंट्रोल है, प्लेन है और बस इतना ही है। प्लेन को हम बाहर निकल दें कि ये प्लेन है। वेट काफ़ी कम है इसका, मतलब आई थिंक ये इसकी बैटरी है। वेट काफ़ी कम है इसका। और साथ में ये रिमोट है। इसमें AAA वाली बैटरी है इसके अंदर। और साथ में ये प्रोपेलर दिए है और एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर दिया है। और इसकी जो बैटरी है इसके लिए अलग से चार्जर है, वो नीचे रखा है मैंने, वो नीचे में भूल गया था। देखिए यहाँ से ऐसे बैटरी निकलती है। काफ़ी छोटी सी बैटरी है लेकिन मेड इन चाइना, काफ़ी अच्छी है। अभी प्लेन तो काफ़ी मस्त है, छोटू सा है लेकिन बहुत अच्छा दिख रहा है। इसके कुछ वीडियोस अभी हम निकालेंगे। काफ़ी अच्छा लग रहा है। दोस्त ऐसा होना चाहिए। वो आया वहाँ से, वो मेरे लिए ये लेके आया। उसको पता है मेरे को ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी लगती है। मतलब बचपन में तो ये सब ऐसा मिला नहीं उड़ाने को। काफ़ी कुछ था लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। मतलब ये तो थोड़ा महंगा आता है, तो ऐसा कुछ तो था नहीं। अभी है तो देखते हैं, अभी इसको उड़ा के एक बार ट्राई करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।